तो खांसी में अपने बच्चे को हार्मफुल केमिकल वाली कफ सिरप ना दें, बल्कि ये काढ़ा बना करके पिलाएं। और ये बहुत इफेक्टिव है। ये उस बीमारी को दबाएगा नहीं, बल्कि जड़ से खत्म करेगा और बॉडी को भी डिटॉक्स करेगा। कैसे बनाते हैं देखिए। 10 से 15 पत्ते तुलसी के अच्छे से वॉश कर ले, कच्ची हल्दी, 8 से 10 काली मिर्च, 5-6 लौंग, मुलेठी, ये बहुत जबरदस्त है खांसी में, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, हल्की सी दालचीनी, इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। और पेट को डिटॉक्स करने के लिए, डाइजेशन को फास्ट करने के लिए अजवाइन 1 चम्मच और 2 ग्लास उबलते हुए पानी में मिक्स करें। किसी भी तरह की खांसी हो, ये जड़ से खत्म करता है।